आज संडे है ना, तो संडे के लिए तोजो के लिए मैं सोचा सुबह सुबह कुछ पहले उठा अभी, क्योंकि उसके लिए मैंने सोचा थोड़ा बहुत कुछ खाने का भी बना दूँ। तो कुछ मिला नहीं मेरे को, तो पेडिग्री एनी टाइम देना अच्छा नहीं लगता है। तो इसीलिए ना मैं उसके लिए बिस्किट जो था, जो शुगर फ्री बिस्कुट, वो देखो बिस्किट खा रहा है। तोजो को मॉर्निंग में बिस्कुट खाने मिला। और ना भाई साहब वो आजकल ना पानी से इतना खेल रहा है जो क्या बताऊँ। देखो कैसा हो गया है, देखो। और आज मेरा तोजो जो है पूरा 71 डेज़ का हो चुका है।